This time, Triple Carry travels to the land of tigers with the hope of meeting the king himself. Kashmir aside, this is going to be our longest trip on Kynetrip. The trip starts with a lot of hope and expectations. The hope that Kynetrip will tread its way into jungle safaris and also meet his younger sibling, Musha. Traveling is we want to show how beautiful India is. Diversion, traffic jam negotiate करते करते मैं थक गया हूँ, बोला आपका गाड़ी का कलर ही ऐसा है कि हम ठोक दिए। बांगली बंदूरा, हमारे आवार बांग्ला तो ही फिरे आज बो। ये भी तो कुछ सफारी जैसा ही लग रहा है। ट्रिपल कैरी करके आ रहे थे, ट्रिपल कैरी हाँ। Hello and welcome or welcome back to our channel. If you are new to our channel, then hi, I am Anandita and he is Saptarshi. We are IT engineers by profession but wanderers at heart. We love to travel. Yeah. Tufan happened in our lives and we are so lucky that he too is a wanderer like us. He has been traveling with us since he was 5 months old. After lots of persuasion from our friends, one fine day we decided that we will vlog our experiences. We have also been to Kashmir on a road trip and Tufan was around 1 year, 2 months at that time. If you have not watched those videos, I'll link it over here. Please go and watch. If you have seen our previous videos, we mentioned that if we travel outside of West Bengal, then we'll be vlogging in English and Hindi so that we can cater to the pan India audience. This time we are traveling to Madhya Pradesh and hence we'll be vlogging in English and Hindi. Triple Carry has also taken up a challenge to travel to 12 new destinations in 12 months. So this is going to be our 8th destination. And trust me, it's not easy. So keep supporting and keep pouring your love so that we can complete this challenge. It's 7:19 now aur hum ghar se nikal chuke hain. Aur map mein dikha raha hai Mohania is 608 km. It will take 12 hours 34 minutes. To agar Mohania tak nahi pahunch pate hain to hum log Aurangabad mein ruk jayenge. So we'll take a call at around 5:30. Hey guys, good morning YouTube and welcome from Kynetrip. So this is what we have named our jimny, Kynetrip. You know, it is kinetic green, but we thought it goes with trip, so why not Kynetrip? We are at Shotpur. Hum log nikal gaye the ghar se 7:15 ko, it is 7:27 now. I'm going to give you a brief about the route. Like Anandita said, we are planning to go till Mohania. So the route is very simple. From my house, we have taken BT road and then we'll take the Nivedita Shetu, cross Dakshineshwar and then be on our way to National Highway 2, which is Delhi road. Follow it till Varanasi. And आप लोगों को तो पता ही है मोहनिया इज लाइक 40-50 किलोमीटर्स बिफोर वाराणसी. सो स्टे ट्यून्ड, अनिता विल गिव यू सम मोर अपडेट्स. वी आर ऑल्सो प्लानिंग टू शेयर ऑल दी टोल डिटेल्स, कौन सा टोल पे कितना पे कर रहे हैं. ट्राई टू शेयर एवरीथिंग इन दिस वीडियो एंड लाइक अनिता सेड, दिस इज गोइंग टू बी अ व्लॉग इन हिंदी एंड इंग्लिश. बांगाली बंधुरा, दुख करार किछु नहीं, आमरा आबार बांग्लाते ही फिरे आसबो. द होल intent of us traveling is we want to show how beautiful India is and how convenient it is to travel in your own vehicle. That is why we have set out on the Triple Carry challenge, which is 12 destination in 12 months. So keep supporting aur bane rahiye, we'll talk to you in some time. This is going to be a long trip, almost 12 to 13 days. और ऊपर से ठंड की जगह है तो बहुत पैकिंग करना पड़ा. मतलब कुछ छूट जाए तो सुबह के लिए ना टेंशन होता है कि कहीं ये उसको ना लगे, वो ना लगे, तो सब कुछ पैक करके ऊपर से खुद भी रेडी होना था. तो सुबह सुबह तो बहुत रश था. और ये ट्रिप हम अकेले नहीं कर रहे हैं, इस ट्रिप में हमारे साथ शुभो प्रतोदा जा रहे हैं, हु इज सप्तशीज फ्रेंड. व्हाट इज रॉन्ग विद यू? एंड हिज पेरेंट्स. और हमें सुमित, स्नेहा और टिंटिंग भी ज्वाइन कर रहे हैं. कैमरा उसके तरफ करने पे चुप हो जा रहा है. सारे फ्रेंड्स मिलके तो धमाल होगा ही. बहुत बातें हो गई, विदाउट फर्दर अडू लेट्स स्टार्ट आवर ट्रिप. एंड दैट्स हाउ वी स्टार्ट आवर जर्नी, माँ की ब्लेसिंग्स लेके. माँ गंगा ऑन द लेफ्ट, माँ काली ऑन द राइट एंड आवर Kynetrip बीच में. शुभव्रत फॉलोइंग अस. एक चीज बोलना था, आई एम वेरी बैड इन हिंदी, वर्ड्स देन अनिंदिता. सो आई विल ट्राई माई बेस्ट हिंदी में बात करने के लिए एंड मैं एडिट नहीं करूँगा इस बार. जो भी है
सीधा आप लोग को दिखाऊंगा, जितना भी बुरी हिंदी हो, जितनी भी बुरी हिंदी हो मैं एकदम ऑनेस्टली ट्राई कर रहा हूँ. अगर कुछ गलती होता है तो स्पेयर मी, बट आई ट्राई माई बेस्ट. सो चलते हैं टूवर्ड्स आवर फर्स्ट टोल प्लाजा एंड आवर फर्स्ट टोल प्लाजा राजचंद्रपुर, सेकेंड टोल प्लाजा डानकुनी. पालसित टोल प्लाजा, थर्ड टोल प्लाजा ऑफ द डे. हेलो फ्रॉम पालसित अगेन. गाड़ी इधर पार्क है, ये है टोल प्लाजा. पूरा ऐसे डाइवर्शन से, बहुत काफ़ी डाइवर्शन से काम चल रहा है रोड वाइडनिंग का. वहाँ पे जेसीबी वगैरह भी दिख रहा है. कोलकाता वाराणसी एक्सप्रेसवे जब बन जाएगा तो एस्टिमेटेड टाइम लगेगा 7 आवर्स. सो दैट्स व्हाट द इंडियन गवर्नमेंट हैज़ प्रपोज्ड और ये सब इसी का पार्ट है, दिस रोड वाइडनिंग गोइंग ऑन. फिलहाल तो हम लोग थोड़ा सफ़र कर रहे हैं बिकॉज ऑफ डाइवर्शन, थोड़ा एवरेज स्पीड वगैरह कम हो रहा है, बट इट इज़ फॉर द ग्रेटर गुड. तो अभी हम लोग वेट कर रहे हैं शुभव्रतों की. आई जस्ट हर्ड कि आंटी थोड़ा वॉमिट कर रही है, तो ही टुक अ ब्रेक एंड मैंने थोड़ा ब्रेकफास्ट भी कर लिया, अपना टेस्टी ब्रेकफास्ट भी ख़त्म कर लिया. अभी अगर पॉसिबल हो तो आई टेक अ शॉर्ट नैप, आई वेट फॉर शुभव्रतों एंड फिर बात करते हैं बाद में जाके. गोइंग बाई माई प्रीवियस एक्सपीरियंसिस, इधर से पानागढ़ तक थिंग्स आर गोइंग टू बी अ लिटिल डिफिकल्ट ट्रैफिक जैम वाइज. 9:32 बज रहा है और हम वर्धमान क्रॉस कर चुके हैं. थोड़ा ज़्यादा एक्सटेंडेड ब्रेक हो गया हाफ एन आवर का. फिलहाल दुर्गापुर की तरफ चल रहे हैं. अभी शायद इसको थोड़ा नींद आ रहा है. दिस इज द फोर्थ टोल प्लाजा, काफी लंबी लाइन है, लेफ्ट से निकल सकते हैं क्या. वी क्रॉस्ड बाशकोपा टोल प्लाजा अबाउट टू एंटर दुर्गापुर. द रोड कंडीशंस रेंज फ्रॉम बैड टू वर्स. बहुत सारे डाइवर्शंस हैं एंड देर आर सम डाइवर्शंस जहाँ पे यू डोंट गेट द अपॉर्चुनिटी टू एंटर द हाईवे. सर्विस लेन से जा ही रहे हो एंड इट इज सो नैरो, यू कांट इवन ओवरटेक. ड्रास्टिक स्पीड रिडक्शन हो रहा है. सुना है कि झारखंड पे भी रोड वाइडनिंग का काम चल रहा है और उधर भी काफ़ी सारे डाइवर्शंस हैं. तो मैं सोच रहा हूँ कि हर टोल प्लाजा टू टोल प्लाजा अपडेट देते रहे, सो दैट वे इट विल बी ईजियर फॉर यू गाइज टू अंडरस्टैंड. वी आर एंटरिंग दुर्गापुर. 10:55 we have covered around 180 kilometers. The number of traffic signals are lot many after crossing Durgapur. We Asansol cross kar rahe hain. Road conditions are good, diversions bhi zyada nahi hai, lekin abhi traffic bahut zyada hai aur abhi 11:29 baj raha hai. Our fifth toll gate. Asansol ke baad traffic conditions have improved. Gande. ये अभी नींद से उठा तो अभी इसको लंच खिला दूंगी. सेरेला खाएगा अभी. हम लोग अभी जा रहे हैं नेक्स्ट टोल प्लाजा की तरफ. नेक्स्ट टोल प्लाजा की तरफ. जस्ट क्रॉस बेली यार. I still have to see what the actual name is. चाहने तो अपडेट दी कि आफ्टर आसनसोल रोड कंडीशंस आर गुड. आराम से 100 पे क्रूज कर रहे थे अंटिल वी फाउंड दिस. आई गेस वाइडनिंग का काम इधर भी चल रहा है, जाते जाते अपडेट देते रहेंगे. अभी इधर रोड क्लोजर मिला हमको, मैप में नहीं दिखाया था, तो इधर से आके फिर यू टर्न लेके बोल रहे हैं कि फ्लाईओवर के ऊपर से जाने को. घूम के जाना है, ध्यान मत जाना है ना, ये ऊपर से जाना है, इधर से नहीं जाएगा. गोविंदपुर बाजार और बहुत ट्रैफिक है. अभी भी 12 मिनट कंजेशन दिखा रहा है. नो कांट सी, सॉरी. पीछे स्तुवान का डायपर चेंज हो रहा है. सॉरी पापा, लुक एट हिम स्माइल, बेबी ऑन. स्टिल 5 मिनट्स, रियली बैड. हम लोग तो सर्विस लेन लेके आ रहे हैं, हाईवे का हालत देखो. धनबाद द ब्लैक डायमंड सिटी वेलकम्स यू. Roads are not that welcoming. What's Tokchanchi? और ये देखो हमें इधर माउंटेन्स देखने को मिला. माउंटेन्स नहीं, ये हिल्स है. अभी जो आपने पास करते हुए देखना वो झारखंड पुलिस का इंटरसेप्टर था, तो अगर स्पीड लिमिट से ज्यादा होता तो अभी हमारे पास मैसेज आ जाता फटाफट. एक्चुअली पता नहीं आया है कि नहीं ना. इतना अच्छा वादिया देखते देखते कौन स्पीड पे ध्यान देता है. रुके हैं हिंदुस्तान ढाबा. भैया ये जगह का नाम क्या है? लेदा टाड़.
लेदा तार। स्तुवान डूइंग हिज थिंग, उसको स्लोप बहुत पसंद है। जा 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 पुड़े गले। और हिंदुस्तान धाबा के हवाई अड्डे पे आगे इधर से और एक धाबा दिख रहा है, कुकर धाबा। ये होटल के मैनेजर ने बोला ऊपर एक सेल्फी पॉइंट है। ये ऊपर, ये भी ऊपर चढ़ना होता है क्या? और वो आ गया शुभव्रत। हमारी वेज थाली आ चुकी है। सो इसमें क्या क्या है? राइस है, रोटी है, दाल है, छोले है और एक कुछ सब्जी है, सैलड, चटनी, रायता। देखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है। So it is 2:25, खाना पीना डन, टाइम टू लीव। ये देखिए और भी माउंटेन्स एंड हिल्स। ये देखिए पहाड़ के ऊपर एक मंदिर। हम लोग तोप चांची में ही लंच करके निकल चुके हैं और लंच अच्छा ही था, नॉट वेरी गुड बट फाइन। और अभी टाइम हो रहा है 2:44 और हमने फिलहाल डिसाइड किया है कि हम मोहनिया ही टारगेट कर रहे हैं। वी हैव कम टू आवर नेक्स्ट स्टॉप। इधर नहीं जाएंगे, ये वाला पिछले बार हम लोग जब कश्मीर के आ रहे थे तो बहुत गंदा फंसे थे। वी आर टेकिंग दिस इंस्टेंट, दिस इज अ बाईपास। सो कश्मीर से आते वक्त ये वाला लिए थे एंड इट वॉज अ ब्रीज, इधर फंस जाने का चांस है। सो एग्जिटिंग दी बड़ी बाईपास, पता नहीं बाईपास बोलते कि क्या बोलते हैं, पर ये इंट्री और एग्जिट बहुत ही ख़राब हालत है। ये अभी बंद रहा है, सो वी कांट ब्लेम। दिस रोड इज मच बेटर देन वो सिटी वाला रोड, उधर काफ़ी ट्रैफिक ज़्यादा होता है। दिस इज आवर व्हाट, 7 टोल प्लाजा। पेट्रोल हेयर इज 101.29 विच इज 5 rupees चीपर देन वेस्ट बंगाल। तो हम लोग अभी ज़्यादा नहीं भरा है एंड द रीज़न इज यूपी में इट इज़ इवन चीपर। आई हियर इट इज़ अराउंड 95-96 पेट्रोल, 1 liter ऑफ पेट्रोल। उधर ट्रक्स की चेकिंग हो रही है और अभी बज रहा है 5:33। हम झारखंड से बिहार घुस रहे हैं और ये शायद बॉर्डर एरिया है इसीलिए इतना चेकिंग हो रहा है। आ गया हम लोग का नेक्स्ट टोल। बहुत भीड़ है भाई। अभी 7 बज रहे हैं और हम लोग थोड़ा रेस्ट लेने के लिए उतरे हैं। हम अभी ये होटल वैष्णवी हाइट्स, जो ये होटल है इसके सामने अभी थोड़ा रेस्ट ले रहे हैं। औरंगाबाद से आगे मोहनिया ही जाएंगे। इट इज स्टिल अ 2-hour ड्राइव फ्रॉम हियर। हां तुमको भी कैमरा मिलेगा मिलेगा मिलेगा। इट्स नॉट दैट चिली बट हां कोलकाता से ज्यादा ठंडा है। The roads in Bihar are in terrible shape, terrible shape. धूल मिट्टी, मतलब बाहर थोड़ा लगा कि एक छोटा सा बायो ब्रेक ले लूं, इतना धूल मिट्टी, इट इज वेरी बैड। टारमैक कंडीशन भी खराब है, लॉट्स ऑफ डाइवर्शंस, ट्रक, ट्रैफिक जैम, नेम इट, सब कुछ है। एंड इट इज लाइक 7:26, अब तक तो शायद पहुंच भी जाना चाहिए था बट वी आर स्टिल 1.5 hours अवे। आई डोंट नो व्हाई वी आर पेइंग टोल फॉर सच बैड क्वालिटी रोड। सो दिस इज हसाराम टोल प्लाजा। पता नहीं अभी 100-150 rupees तो ऐसे ही ले लेगा ये लोग। थॉरली एंड अटरली डिसअपॉइंटेड रोड्स लेके। एंड दिस इज द लास्ट टोल प्लाजा फॉर द डे होपफुली। दिस इज मोहनिया टोल प्लाजा। डाइवर्शन, ट्रक, ट्रैफिक जैम निगोशिएट करते करते मैं थक गया हूँ। एनी वे होल्ड ऑन। सो लास्ट टाइम हम लोग मोहनिया पे रुके थे व्हेन वी आर गोइंग टू कश्मीर, वो होटल एक्सपीरियंस उतना खास नहीं था, इट वाज होटल स्वस्तिक। अभी जा रहे होटल आनंद लोक विच इज अ होटल दैट इज रिकमेंडेड बाय माय चाचा जी। तो जाके देखते हैं, अगर अच्छा लगता है दिखाएंगे, अगर नहीं अच्छा लगता है तो नहीं दिखाएंगे। तो डायरेक्ट ब्लॉग एंड कर देंगे और कल सुबह बात करेंगे, होपफुली अच्छा लगे। अभी इट्स ऑलमोस्ट 8 और सुवान का डिनर टाइम भी हो रहा है। तो वही कितनी देर में पहुंचेंगे, रास्ते का कंडीशन इतना खराब है और जो जर्किंग हो रहा है ना, मतलब सारे सी सेक्शन के स्टिचेस खुल जा रहे हैं, ऐसा हालत है। वी आर वेटिंग। आनंद लोक मोहनिया में हम लोग आ चुके हैं, चेक इन कर चुके हैं, तो आपको जल्दी से रूम दिखाते हैं। वॉशरूम, अरे बाप काफ़ी बड़ा है।
और ये बेड है, इधर एक कबर्ड भी है और टीवी है, शेल्फ है। तो अभी तो मैं सुवान के डिनर का ऑर्डर दे चुकी, पहले वो खिला दूंगी उसको, फिर हम फ्रेश होंगे, अपना डिनर करेंगे एंड सुवान जब सोएगा भगवान भरोसे उसके बाद हम सोएंगे। के लिए यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं कल सुबह क्योंकि कल हम जा रहे हैं पांडवगढ़। बाय। हेलो यू गाइस, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल ट्रिपल कैरी। तो कल रात को हम रुके थे, जैसा कि आप लोगों को पता ही है, मोहनिया टोल प्लाजा से 10 किलोमीटर आगे होटल आनंद लोक में। होटल एवरेज है, रूम्स काफ़ी स्पेशियस है, खाना वाना भी एवरेज ही है, बट इट्स गुड फॉर अ वन नाइट स्टे। रात को बहुत आवाज़ हो रहा था, मतलब पता नहीं क्या कर रहे थे ये लोग। आज हम लोग निकल रहे हैं बांधवगढ़ के लिए, अभी 8:30 हो रहा है, मैं रेडी हूँ, सप्तशी भी रेडी है, सुमान को बस रेडी करना है, वो अभी भी सो रहा है। इट्स 9:23 नाउ। तो हम लोग अभी चेकआउट कर रहे हैं, सब लगेज लोड हो गया है गाड़ी में, अभी नीचे जाके ब्रेकफास्ट करके फिर निकलेंगे। एंड सुवान इज फीलिंग स्लीपी। चलिए निकलते हैं। 10:15 नाउ और हम लोग होटल से निकल चुके हैं। हेलो यूट्यूब, सॉरी फॉर दैट। तो सेकेंड डे चालू, वी आर मूविंग टुवर्ड्स बांधवगढ़। ब्रेकफास्ट कर लिए सुबह, अर्ली मॉर्निंग तो उठ नहीं पाए बिकॉज ऑफ द रीजन दैट वी विल शेयर इन सम टाइम, बट एनी वे होपफुली द डे विल बी गुड। मेरा फीडबैक है कि होटल अच्छा है, रूम्स अच्छा है, दे आर वेरी क्लीन, बट सर्विस का एक इशू है एंड देन गेस्ट लोग कल बहुत हंगामा मचाए, सो फॉर दैट आई एम अ लिटिल अपसेट। वो किसी किसी दिन होता है ना, सो यू गेट अप, यू डोंट फील लाइक ब्लॉगिंग। टुडे आई एम फीलिंग द सेम, मुझे लग ही नहीं रहा है कि यहाँ कैमरा के सामने बात करूँ, आई एम सो अपसेट। रात को नींद पूरी नहीं होती तो ऐसा ही लगता है, बट एनी वे वी विल ट्राई, वील ट्राई टू पुट अप अ स्माइलिंग फेस एंड ट्राई टू शो द रेस्ट ऑफ द जर्नी विच इज लाइक 350 किलोमीटर्स मॉर्निंग पे है, बट आई एम स्टिल ड्राइविंग बिकॉज मुझे यूपी से फ्यूल लेना है विच इज वे चीपर देन वेस्ट बंगाल एंड ऑल्सो बिहार, सो दैट्स द प्लान। आगे आगे चलते हैं, बताते हैं इसको। अभी एक बीपी के पेट्रोल पंप पे रुके हैं, यहाँ पे पेट्रोल का रेट है 96 विच इज वेरी चीपर देन वेस्ट बंगाल, तो यहाँ पे सब फुल टैंक कर रहे हैं। अभी हम लोग वाराणसी क्रॉस कर रहे हैं, हमारा वाराणसी का व्लॉग भी अपलोडेड है चैनल पे, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आई लिंक इट ओवर हियर, प्लीज गो एंड वॉच इट। अभी इधर जा रहे थे यूपी वाला भैया ट्रिपल कैरी करके आ रहे थे, ट्रिपल कैरी हाँ, वो पीछे से आके भैया वो हेलमेट दो मिनट बाद, मतलब उनको सफिशिएंट टाइम था, वो आके दूसरा गाड़ी को ठोक दिए, वो दोनों चारों ओर गिरे। मैं देख रहा हूँ, हेल्प करने का कोशिश कर रहा हूँ, वो भा पीछे वाला भैया आके मुझे क्या बोले, बोला आपका गाड़ी का कलर ही ऐसा है कि हम ठोक दिए। हम लोग हंसी रो के नहीं पाए, वो मुंह पे हंस दे, वो गिरा हुआ है उस पे हंस रहे हम लोग। क्रॉसिंग त्रिपाठी जी का शहर मिर्जापुर। सो द रूट इज हम लोग वाराणसी नहीं जाके, बिफोर द ब्रिज ओनली यू टेक अ लेफ्ट टुवर्ड्स मिर्जापुर, पर हम लोग गलती क्या की है, हम लोग वो ब्रिज देख के वाराणसी के चक्कर में ब्रिज के ऊपर उठ गए एंड देन वी सॉ वाराणसी, पूरा यू टर्न करके वापस आना पड़ा और उसी दौरान ये सब हुआ। बट एनी वे यूपी रोड मक्खन जैसा है, मक्खन जैसा। आज का दिन का फर्स्ट टोल चेक पोस्ट मध्य प्रदेश 12:21 एंड वी जस्ट एंटर्ड आवर डेस्टिनेशन फॉर द नेक्स्ट 5-7 डेज मध्य प्रदेश। एंड इफ यू आर वंडरिंग मेरे फोन में क्या एंड्रॉइड ऑटो नहीं है, नहीं वैसा कुछ नहीं है, सुवान को कार के स्क्रीन में इंफोटेनमेंट सिस्टम में वीडियो या फिर कुछ ग्राफिक्स देखना होता है वरना वो रोता है, तो इसीलिए ये डेडिकेटेड टू सुवान है एंड दिस इज फॉर द मैप। दिस इज द सेकंड टोल प्लाजा ऑफ द डे। ऐसे रोड्स पे चलाने के बाद टोल देने का मन भी करता है। सो इट्स 12:45, सुवान का लंच चल रहा है, ही इज नॉट हैप्पी, उसका गाना बंद हो गया है। जस्ट अबाउट टू एंटर मध्य प्रदेश का कोई एक घाट सेक्शन, द नेक्स्ट टोल गेट
Suvan's lunch is done. और अभी उधर दोनों मिलके मैप देख रहे हैं कि कौन सा रास्ता लेना है. Naughty. Because Google में तीन options सिखा रहा है. वो कौन सा वाला time and road conditions and सब मिला के convenient होगा उसका decision चल रहा है. अभी शायद local से पूछने जा रहे हैं. He'll come and give you the exact road name. हाँ तो क्या decision हुआ? हाँ इधर से नहीं जा रही है. Road बन रहा है अभी भी. Okay. So we'll take the Rewa route. उसमें दो advantage है. एक I think these are paved roads. Second is lunch का time हो रहा है. तो रेवा इज लाइक अ वेल नोन टाउन. मॉर्गन मॉर्गन से हम लोग वाला रास्ता नहीं लिया, सीधा जा रहे टुवर्ड्स रेवा. रेवा के सामने हम लोग इस ढाबे पे रुके. लोकल ढाबा है बेसिक, यहीं पे लंच करना है. और इट्स 2:26 नाउ. काफी लेट भी हो गया है. ऑब्वियसली यहाँ के वॉशरूम्स अच्छे नहीं होते, सो कैरी दिस स्टैंड एंड पी. इट्स वेरी वेरी यूजफुल और आपको कहीं भी गंदी जगह को टच करने की जरूरत नहीं है. जस्ट यूज दिस, डिस्पोज दिस एंड यू आर गुड टू गो. लंच तो हो गया, गोभी पूरा बांस मार रहा था. ढाबे में थोड़ा बहस हुआ पर ज़्यादा उसको एक्सटेंड नहीं किया क्योंकि हम लोग को अभी बहुत दूर जाना है. तो आगे हम लोग, अरे टेडी भाग गया, चलो चलो चलो. आगे हम लोग अपना नेक्स्ट टोल प्लाजा 319 नाउ. नेशनल हाईवे छोड़ के टूवर्ड्स एमपी स्टेट हाईवे 9 जा रहे. तो नेशनल हाईवे 30 से आ रहे इतना दूर. मेजॉरिटी ऑफ द रोड फ्रॉम मोहानिया टिल अंधवगढ़ इज नेशनल हाईवे. आई थिंक लास्ट के 130 किलोमीटर स्टेट हाईवे दिखा रहा है. आई एम नॉट श्योर पूरा स्टेट हाईवे की है कि नहीं, पर एक लेफ्ट टर्न लेना है आफ्टर 3 किलोमीटर. और एक चीज़ जो बताना था रिगार्डिंग टेम्परेचर एंड वेदर, दिस इज डिसम्बर एंड राइट, द सन इज बीटिंग डाउन. सो सुबह वेन वी स्टार्टेड ऑफ काफ़ी ठंड थी. And then as the day progressed, हम लोग को समझ में आ रहा था कि it was getting warmer. But MP प्रवेश के बाद I think it is getting a lot warmer. रात को बताएंगे, पर दिन का अभी it's almost 322. It is quite hot. National highway is useful है connectivity वगैरह के लिए, but state highways are rough. यकीन नहीं हो रहा ना, देखो ग्रीन के बीच से मूव करने का एक अलग ही सुकून है. पता नहीं, मुझे तो बहुत पसंद है. फॉर टुडे इट इज MP SH9. फिर से घाट सेक्शन एंड दीज रोड्स आर सो, मतलब एमपी का फ्लेवर दे रहा है एकदम. माउंटेन्स रॉकी है एंड ग्रीनरी ऑल अराउंड. स्टेट हाईवे 9 रेवा से गोविंदगढ़ तक तो अच्छा था, बट गोविंदगढ़ से बेवहारी तक बहुत ही खराब था. तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि रेवा से NH30 NH39 जितना हो सके आओ और फिर भरी होके कम टू बांधवगढ़. सो आई एम गोइंग टुवर्ड्स बांधवगढ़. वी सॉ दिस, ये सोन रिवर है माउथ तक. जा सकते क्या अंदर? जाना है. हाँ हाँ, रसीद बनती है. कितना का बनता है? 150 गाड़ी का लगता है, 15 रुपये प्रति आदमी लगता है. अच्छा, जगह का नाम क्या है? वाड़सागर. और ये सोन रिवर है ना? सोन नदी है. तो ये सोन नदी के बैंक्स तक, माउथ तक जाने का एक ऑप्शन दिखा सप्तषि को मैप में, तो वो जाना चाहते थे तो हम लोग इधर आए भी. ये देखो आप लोग एक गेट दिख रहा है और इधर एक चेक पोस्ट भी है, लेकिन ये लोग कैमरा नहीं अलाउ कर रहे हैं. मतलब गाड़ी में जितना सारा कैमरा है सब जमा करके जाना पड़ेगा. मतलब टिकट तो फाइन ही है, लेकिन सारे कैमरे फोन जमा करने हैं, इसीलिए हम लोग वापस जा रहे हैं. इधर से तो ऑल ब्लू ब्लू, इधर से तो एकदम नहीं, कुछ भी पानी नहीं है. डैम का उस साइड आई एम श्योर पानी ज़्यादा है, डैम ने पानी रोक के रखा. वो देखने का मौका होता अगर हम लोग जा पाते, बट अनफॉर्चुनेट जा नहीं पाए तो इससे काम चलाना पड़ रहा है अभी. सो ब्यूटीफुल, सो एलिगेंट, जस्ट लुकिंग लाइक अ वाओ. अभी 5:10 बज रहा है और हमें और डेढ़ घंटा लगेगा पहुंचने में. अभी और 55 किलोमीटर बाकी है. बीच में 30 किलोमीटर रास्ता बहुत खराब था, लेकिन अभी रास्ता काफी कंडीशन बेटर हो गया है. आप देख सकते हो इधर. और स्मॉग तो बाय गॉड, लोग दिल्ली को खामा खा गाली देते हैं. ये तो दिल्ली का भी बाप था, इतना स्मॉग.
Also, one other thing to note is, see, it's already 5:30, 2 minutes past 5:30. But it is still not dark. Kolkata mein toh abhi 5:15 mein dark ho jata. So we are moving westwards. Good thing is that abhi shaam ko 15-20 minute time mil raha hai. Kal iska asli advantage, sahi advantage samajh mein aayega. But that's the change that we observed from yesterday to today. Guys, it's 6:31 and guess what? We are inside Bandhavgarh. Resort idhar se 2 km dur hai and I'm very excited. ताला घुस गए हम लोग. The road leading to the resort, ये भी तो कुछ सफारी जैसा ही लग रहा है. And Anita, are you excited? Very excited. This is going to be my first safari ever. Hey, you have been to Betla. Come on, man. First tiger safari. And that's the resort. We are moving in. And a grand welcome. Thank you, everybody. Hello, so it's 7:23 now और हम लोग resort में पहुंच गए हैं. अभी evening snacks और चाय वाय हो गया. तो आज का vlog हम इधर ही end कर रहे हैं. कल से बांधवगढ़ के लिए एक अलग vlog होगा और सफारी है, एक के बाद एक lined up है. तो वो सब मिला के कैसा रहा resort, सुबह कैसा दिखता है और कैसा सफारी जाता है, ये सब आपको next vlog में पता चलेगा. ये वाला ब्लॉग और रूट इन्फॉर्मेशन और सब आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू ट्रिपल कैरी. बाय. चलिए आप लोगों को रूट देते हैं, बहुत बढ़िया रूट.